लार्ज हेड्रॉन कोलाइडर, कण त्वरण का एक पावर हाउस। डी एन एपडिंग का डबल हेलिक्स, वॉटसन और क्रिक द्वारा एक अभूतपूर्व खोज है। डार्क मैटर रहस्यमय और मायावी, हमारे ब्रह्मांड के 27% पर हावी है। हबल की आश्चर्यजनक छवियां दूर की आकाश गंगाओं का अनावरण करती हैं जो पहले कभी नहीं थीं। और आईएसएस हर 90 मिनट में पृथ्वी की परिक्रमा करने वाला एक चमत्कार। विज्ञान हमारे ब्रह्मांड के रहस्यों को उजागर करता है, एक समय में एक खोज।